वक्त की धूल के नीचे एक ऐसा इतिहास तपन है जिसने दुनिया को धर्म, विज्ञान और जब दुनिया अंधेरे में थी तब यहाँ शून्य की खोज हुई। वेदों की रच्चा हुई और सितारों की चाल समझी गई, सभ्यता सिखाई। यहाँ का हर पत्थर एक कहानी सुनाता है, कारीगरी ऐसी कि आज ये की कीमती मशीन भी रत्ना शर्मा कितने का है? जाए। इस सोने के इस सिक्के में धरती चाहिए। को सोने एक की पश्मीना भी। चिड़िया यूं बहुत ही अच्छा नहीं दाम कहा है। जाता था। हमारी सुगंध और शान का डंका पूरी दुनिया में बजता था। गर्व ऐसा कि सर कट जाए पर झुके नहीं। ये धरती वीरों की है। वो दौर बीत गया पर वो मिट्टी आज भी हमारी रागों में है।